अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। आज हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ थर्ड ओडीआई के बारे में और ओवरऑल थोड़ा उस सीरीज़ को टच करेंगे, उसके एनालिसिस करेंगे। जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि इंडिया ने अपनी टीम में थोड़ी सी चेंजेस की। अपने जो मेन प्लेयर हैं कुछ रोहित शर्मा, विराट कोहली, सिराज जैसे उनको रेस्ट करवाया था और फिर कुछ यंगस्टर्स को चांस दिया था। तो वो सेकंड ओडीआई हार गए थे वेस्ट इंडीज से और काफ़ी बुरी तरह हारे थे, जिसके बाद उन पे काफ़ी सारी तनकीद हो रही थी इंडिया में भी और बाकी जगहों पर भी हो रही थी। मैंने भी शेमफुल का वर्ड इस्तेमाल किया था। वो मैंने इसलिए किया था क्योंकि इंडियंस जब कोई और टीम हारती है इस तरह तो उनको बड़े आड़े हाथों लेते हैं। तो मैंने सोचा ज़रा सा उनको उनकी लैंग्वेज में थोड़ी सी बात समझाई जाए, लेकिन असल में ऐसी चीज़ कोई होती नहीं क्रिकेट में शेमफुल वगैरह। हाँ, कुछ मौक़ों पे होती है, लेकिन ये नहीं कि छोटी टीम से हारना शेमफुल होता है। तो वो ऐसी कोई बात नहीं थी। तो इंडिया ने अपनी, मैंने इस तरह बताया था, फिर मैंने उसी वीडियो में कवर किया था कि राहुल द्रविड़ की ये स्ट्रेटजी है कि इंजरी इश्यूज आ रहे हैं इंडिया को काफ़ी और आगे भी इवेंट्स आ रहे हैं बड़े क्रूशल। तो वो वर्कलोड मैनेज कर रहे थे वो प्लेयर्स का, इसलिए उन्होंने चेंजेस की थी और वो कुछ कम्बिनेशन ट्राई भी करना चाह रहे थे। तो वो कम्बिनेशन आखिरकार तीसरी ओडीआई हमने देखा कामयाब हो गया और वो 200 रन से ओडीआई वो जीत गए इंडिया वाले और सीरीज भी 2-1 जीत गए। इंडिया वालों को इस बात की बड़ी मुबारकबाद कि ये उनकी 14th मेरे हिसाब से ये कंसेक्टिव सीरीज विन है 2006 के बाद वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट 14। तो ये एक कमेंडेबल एफर्ट है इंडिया की तरफ से, उनको मुबारकबाद इस चीज़ की। अब बात करते हैं थर्ड ओडीआई की। तो थर्ड ओडीआई में इंडिया ने पहले बैटिंग की और 350 रन का टारगेट दिया वेस्ट इंडीज़ को और उनकी तरफ से उनके ओपनर्स ने अगेन इस पूरी सीरीज में, मतलब हमने देखा है कि इनके ओपनर्स ने अच्छे स्टार्ट दिए हैं इंडिया को। शुभमन गिल ने 85 रन स्कोर किए और ईशान किशन इस सीरीज़ के प्लेयर ऑफ द सीरीज़ बने। तीनों मैचेस में उन्होंने स्कोर किया। इस मैच में उन्होंने 77 रन की इनिंग खेली। फिर संजू सैमसन की तरफ से रन है, बड़ी खुशी हुई मुझे क्योंकि संजू सैमसन काफ़ी अरसे से सीन पे हैं इंडिया के। आईपीएल में डोमेस्टिक में रन्स करते हैं, जब इंडिया की तरफ से खेल रहे होते हैं तो उनकी परफॉर्मेंस उतनी नहीं होती। उनको परफॉर्म करता हुआ देख के मुझे खुशी हुई। उन्होंने 52 रन की इनिंग खेली और फिर कैप्टन हार्दिक पांड्या ने 70 रन की इनिंग खेली 52 बॉल्स पे। 35 रन की 30 बॉल पे इनिंग खेली सूर्य कुमार यादव ने। तो ओवरऑल एक अच्छी इनिंग इंडिया ने और अच्छा टोटल पुट किया 350। वेस्ट इंडीज़ की अगर बॉलिंग की बात की जाए तो कोई ख़ास ऐसी काबिल ज़िक्र परफॉर्मेंसेज नहीं है, लेकिन गोनकतेश मोती जो उनके स्पिनर हैं उनकी थोड़ी यहाँ तारीफ बनती है कि जहाँ पर 350 हुआ है और बाकी बॉलर्स की इकॉनमी 7-6 इतनी है, वहाँ उन्होंने 3.5 की इकॉनमी से बॉलिंग की और विकेट भी ली। और अब बात करते हैं, जब इंडिया वेस्ट इंडीज़ चेज करने हैं तो वेस्ट इंडीज़ का अगेन कोई मतलब कह सकते हैं इतना बड़ा टारगेट दे के इतनी बड़ी टीम के अगेंस्ट वो कोलैप्स कर गए और 150 पे ऑल आउट हो गए। कोई काबिल जिक्र बैटिंग परफॉर्मेंस नहीं थी वेस्ट इंडीज़ की तरफ से। अगेन यहाँ भी वेंकटेश मोती की एक 30 ऑड रन की इनिंग आई क्विक। तो ये काबिल जिक्र परफॉर्मेंस थी। वो जिस नंबर पे आते हैं तो ये इटसेल्फ स्टोरी बयान करती है कि वेस्ट इंडीज़ की बैटिंग कैसे रही। हाँ, इंडिया के लिए इस सीरीज़ में बॉलिंग में अगर हम बात करें तो मुकेश कुमार जो उनके नए बॉलर आए हैं उन्होंने 3 विकेटें ली इस मैच में और सीरीज़ में अच्छी बॉलिंग की है। शार्दुल ठाकुर ने, हमने देखा कि लास्ट मैच में भी 3 विकेटें ली थी, इस मैच में भी 4 विकेटें ली हैं। तो बॉलिंग इंडिया की और क्या कहते हैं ऑल ओवर अच्छी रही है। इसके अलावा बैटिंग में भी हमने देखा कि ईशान किशन ने कंसिस्टेंटली रन किए हैं, शुभमन गिल ने भी किए हैं। या थोड़ा सा जो मुझे लग रहा है इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है वो है कि बड़े इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाए, मतलब बड़े 100 नहीं मार पाए ईशान किशन। उनके पास तीनों इनिंग्स में मौका था, लेकिन वक्त के साथ अगर खेलेंगे तो इम्प्रूव करेंगे। बाकी सारी चीज़ों पे भी नज़र रख रहे हैं। एशिया कप के शेड्यूल आ गया, उस पर भी बात करेंगे। देखें स्क्वाड क्या अनाउंस होते हैं। अभी हमारे बोर्ड के मसले हल नहीं हो रहे तो उसका स्क्वाड क्या आएगा, कोचिंग स्टाफ के बड़े मसले चल रहे हैं, इन पे भी आने वाले वक्त में वीडियोस करेंगे। अभी तक के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।